Hello everyone, good afternoon everybody. I'm Priyanjali from Beautiful Spotless Skin Team. I'm sure all of you must be keeping good health. You must have come across people, especially women with brown colored patches on their face. They seem like freckle-like spots forming large flat patches. This is nothing but melasma. Melasma is a common chronic skin condition in India. According to study conducted across four cities, Indian cities reveal that more than 80% of the population present skin color heterogeneity on the face, irrespective of age and gender. This heterogeneity mainly results from hyperpigmented spot and melasma. This Indian skin tone is more susceptible to pigmentary disorders. It occurs mainly in women, which is 90%, and 10% of males of all ethnic and racial groups. Around 20 to 30% of 40 to 65 years old women present facial melasma. Melasma and hyperpigmentation is generally ignored as a sign of aging and is often misunderstood as a skin condition. Melasma sufferers have been misinformed about aspects of this common hyperpigmentation issue. This can lead to frustration, setback in treatment. To avoid all these hassles and to keep you informed today, we are here to know about management of melasma from our skin expert. So let's connect today with our skin expert, Dr. Shwetal Rathi Shikchi from Amravati. She is a consultant dermatologist based at Amravati. She has done her MBBS from GMC Nagpur and MD Skin from VPMC Nasik. She also did observership in dermatosurgery from Kolkata under Dr. Shubroto Malakar sir. She is a recipient of a Ralph and Melissa Daniel Young Nail Physician Award from the European Nail Society. She has international publication and her interest lies in dermatosurgery, hair loss management, clinical and aesthetic dermatology, and also in laser treatments. With her expertise today, Doctor will enlighten us more on melasma and its management. So over to you, Doctor. My first question would be, what is melasma? See, melasma is nothing but facial pigmentation. Like normal bhasha mein hum jise normal log vang bola jata hai, jo basically pregnancy ke time par aapke hormonal changes plus because of the UV rays, it get aggravated. स्पेशली मेलाज्मा जो होता है उसके अंदर ब्लैक कलर स्पॉट्स आते हैं जो आपके फेस पर आ सकते हैं. कुछ लोगों को बेसिकली सेंटर पार्ट ऑफ फेस पर आता है जिसे हम लोग सेंट्रोफेशियल मेलाज्मा बोलते हैं. फ्यू पीपल यू हैव सीन जिनको यहाँ पर ब्लैक स्पॉट शुरू हो जाता है विद द यंग एज ऑल्सो और विद टाइम इट इंक्रीजेस. तो दैट इज मलार मेलाज्मा एंड ऑल्सो देर इज वन विच इज नोन एज मैंडिबुलर मेलाज्मा जो बेसिकली मैंडिबुलर एरिया पर आता है. एंड मेलाज्मा ऐसा नहीं है कि सिर्फ फेस पर ही आएगा, इट कैन बी ओवर द अदर पार्ट्स ऑफ द बॉडी ऑल्सो, जिसे हम लोग एक्स्ट्रा फेशियल मेलाज्मा बोलते हैं, जो बहुत सी बार हैंड्स पर भी देखा जाता है. Melasma is basically a pigmentary disorder which is most common in India and also other countries, but in India it is common in males also. Like you have said, 90% of females and 10% of males are affected, but in India the ratio is around 4. If 4 females are affected, then 1 male is going to affect. The ratio is more common in males in India compared to others, but it is very common in young age as well as in old age also. Like we are going towards 40-50, then also melasma is very common. Well, very well informed, very well explained by our doctor this day. Doctor, our next question for you would be, what are the causes of melasma? See, melasma is a pigmentary disorder. अगर पिगमेंट है तो ऑब्वियसली पिगमेंट प्रोडक्शन होना चाहिए. सो देयर इज मेलानोजेनेसिस. मेलानिन इज द पिगमेंट व्हिच कॉजेस मेलानोजेनेसिस. सो व्हाटएवर इज गोइंग टू इंक्रीज मेलानिन मेलानोजेनेसिस इज गोइंग टू हैव पिगमेंट. द फर्स्ट कल्प्रिट जो पहला कॉज होता है दैट इज यूवी रेडिएशन, यू नो सनलाइट. हम लोग कभी भी सनस्क्रीन यूज नहीं करते हैं बचपन से. वी यूज आफ्टर वी गेट ओल्ड और मतलब यंग after 18, 20 or sometimes we didn't use also na, we hum use bhi nahi karte. So first thing jo hota hai that is UV radiation which can cause melasma. Second is hormonal imbalance. Like during pregnancy you have some hormone fluctuation. So maximum females get melasma when they are pregnant.
right? Okay. And sometimes having thyroid disorders also having मतलब thyroid vitiligo इन सब में भी melasma होने के chances ज्यादा होते हैं. और जैसे जैसे आपका एज बढ़ता है, यू गो नियर 30, 40 और 50, यू हैव सम हार्मोनल फ्लक्चुएशंस, जैसे मेनोपॉज वगैरह भी आने वाला होता है जिन फीमेल्स में, वहां पे भी आपको मेलाज्मा के चांसेस बढ़ जाते हैं. सो यू कैन से 80% ऑफ फीमेल्स एट वन पॉइंट ऑफ लाइफ उनको मेलाज्मा होता ही है, कोई ना कोई प्रकार का पिगमेंटेशन, पर उसमें मेलाज्मा इज मोर कॉमन. डॉक्टर, हमारा अगला सवाल आपसे ये है कि मेलास्मा और हाइपर पिगमेंटेशन, ये दोनों टर्म हमने सुना है, क्वाइट को रिलेटेड है ये हमें पता है, पर क्या दोनों सेम है या दोनों में कोई डिफरेंस है? सी, मेलास्मा एक डिसीज का नाम है, राइट, एंड हाइपर पिगमेंटेशन एक सिम्टम है. ओके, हाइपर पिगमेंटेशन, हम कोई भी जो पिगमेंटेड ज्यादा है उसको हाइपर पिगमेंटेशन बोल सकते हैं, बट हम हर चीज को मेलास्मा नहीं बोल सकते. लाइक फेस के ऊपर सिर्फ एक ही प्रकार का पिगमेंट नहीं होता, वी हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिसीज ओवर द फेस. लाइक अगर बहुत से लोग होते हैं जिनकी जिनको मेलाज्मा नहीं होता, जैसे ब्लॉची पैचेस नहीं होते, बट दे हैव पिगमेंटेड बैंड्स, लाइक दिस बैंड इज पिगमेंटेड और दिस बैंड इज पिगमेंटेड, बायलैटरली सिमेट्रिकल, दैट इज अ डिफरेंट डिसीज ओनली, ऑल टूगेदर डिसऑर्डर यू कैन से. वैसे ही कुछ कुछ लोगों को हेड आई की वजह से पिगमेंटेशन होता है, दैट इज नॉट मेलाज्मा. समटाइम्स बिकॉज ऑफ विटामिन डेफिशियंसी ऑल्सो वी हैव पिगमेंटेशन, समटाइम्स बिकॉज ऑफ फैट मतलब वेट गेन की वजह से पिगमेंटेशन होता है, दैट इज ऑल आर डिफरेंट. सो हाइपर पिगमेंटेशन एक सिम्टम है जो मेलाज्मा में भी मिलता है, बट हर हाइपर पिगमेंटेशन मेलाज्मा नहीं होता. ओके, विद दैट डॉक्टर, मेरा अगला सवाल आपसे है कि दोनों के ही यानी मेलाज्मा और हाइपरपिगमेंटेशन दोनों के कॉज या साइंस क्या-क्या हो सकते हैं? सी, मेलाज्मा जो रहेगा वो मोस्ट कॉमनली जो रहेगा आपका स्टार्ट होगा, तो यू कैन सी मैक्सिमम मेलाज्मा मलार होता है और थोड़ा सेंट्रोफेशियल, तो आपको यहाँ साइड में वो शुरू होता है ओवर द चेक एरिया, मलार एरिया यू कैन सी, एंड ओवर द नोज एरिया आपको ऐसे ब्लैकिश लाइट ब्राउन स्पॉट्स दिखने शुरू होते हैं जो विद टाइम इंक्रीज होते हैं, राइट? सो दैट टाइम यू कैन थिंक ऑफ कि मेलाज्मा मुझे हो रहा है, स्पेशली अगर प्रेगनेंसी का टाइम है या फिर आपको हाइपोथायरॉयडिज्म है तब. सेकेंड थिंग, अगर आपको स्पेशली यहाँ पे डार्कनिंग हो रही है ओवर दिस एरिया एंड यू आर हैविंग सिमेट्रिकल पैचेस, एकदम ऐसे एंगुलेटेड आपको पैच मिल रहा है, तो दैट इज PDLF, जिसे हम पिगमेंटेड डिमार्केशन लाइन ऑफ फेस बोलते हैं. एंड समटाइम्स आप हेड आई एलर्जी की वजह से भी ब्लैक पैचेस आते हैं इधर साइड, दे आर नॉट हियर, दे आर एवरीथिंग हियर, जो बहुत से मेल्स में भी हमको देखने मिलते हैं आफ्टर 30-40 की एज के बाद, जब हम लोग हेड आई ज्यादा यूज करने लगते हैं, तो वहां पे आपको थोड़ा स्केलिंग वगैरह मिलता है जो आपको मेलाज्मा में नहीं मिलता. तो ऐसे आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि आपको मेलाज्मा है या दूसरा है. इचिंग मेलाज्मा में बहुत कम होती है, बट बाकी डिसऑर्डर्स जैसे एलर्जिक वगैरह रहा तो आपको इचिंग वगैरह कंप्लीट मिले. वेल डॉक्टर, ये तो हमने जान लिया है कि मेलाज्मा के कॉजेस क्या है या हमें कैसे पता चल सकता है कि क्या मेलाज्मा है, कौन सा हाइपरपिगमेंटेशन है, पर डॉक्टर आई थिंक जितने भी व्यूअर्स हमें देख रहे हैं सब ये जानना चाहेंगे कि रिस्क फैक्टर क्या है मेलाज्मा का. व्हाट इज द रिस्क फैक्टर ऑफ मेलाज्मा? रिस्क फैक्टर ऑफ मेलाज्मा यही है कि हम लोग प्रॉपर सन प्रोटेक्शन नहीं करते हैं, तो हम लोगों की स्किन में यूवी डैमेज बहुत इजीली हो जाता है, एंड वंस ए यूवी डैमेज हो जाता है तो ऑब्वियसली वो आपको मेलानिन सिंथेसिस प्रमोट करेगा एंड आपको पिगमेंटेशन आएगा. तो पहली चीज, आपको सनस्क्रीन बहुत अच्छे से यूज करना है. सनलाइट इज द वन ऑफ द मोस्ट बिगेस्ट रिस्क फैक्टर. हम लोग आजकल लाइक वर्क फ्रॉम होम बोलो या जो भी बोलो, वी आर मोर इन टू लाइक यू नो रेडिएशन फ्रॉम द मोबाइल ऑल्सो, ब्लू लाइट एंड एवरीथिंग इज ऑल्सो इंक्रीज नाउ डेज जो बोलते हैं. तो आप अगर घर पे भी है फिर भी आपको सनस्क्रीन यूज करना चाहिए. एवरी रेडिएशन कैन हार्म योर स्किन एंड बूस्ट अप द मेलानिन सिंथेसिस. एंड सेकेंड थिंग, हॉर्मोनल इश्यूज होता है, हाइपोथायरॉयडिज्म होता है, तो ऐसे टाइम पे इफ यू हैव योर लाइफ स्टाइल प्रॉपरली आपने मैनेज किया, तो कभी कभी आपके हार्मोन थोड़े से मेंटेन रहते हैं प्रॉपरली, नॉट मोर मच ऑफ फ्लक्चुएशन, तो यू कैन प्रिवेंट लाइक फ्रॉम मेलाज्मा. ओके, वेल आज हमने एक बहुत ही अलग चीज हमने सुना है डॉक्टर से, इनफैक्ट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है ये.
कि काफी लोग हम बाहर जब जाते हैं तब हम सनस्क्रीन लगाते हैं, सबको लगता है कि बाहर जाने से ही हमें अप्लाई करना पड़ता है सनस्क्रीन, पर आज हमें डॉक्टर ने कहा है कि अगर आप घर पे भी हैं तो भी आप सनस्क्रीन जरूर लगाएं, क्योंकि घर पे भी बहुत तरीके के यूवी रेज मौजूद हो सकते हैं. सो प्लीज प्लीज प्रोटेक्ट योर स्किन इवन इफ यू आर एट होम. डॉक्टर, इसी के साथ हमारा अगला सवाल आपसे ये है कि हम मेलाज्मा को डायग्नोस कैसे कर सकते हैं, हाउ कैन वी डायग्नोस मेलाज्मा? फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग तो घर पे, मतलब जो डॉक्टर्स नहीं है उनको तो ऐसे ही लगता है अरे काला दाग आ गया, वांग होगा. तो यू कैन गो टू द डॉक्टर. विथ अस वी कैन यूज लाइक डर्मोस्कोपी इज ऑल्सो न्यू टूल जिससे हम लोग मेलाज्मा डायग्नोज करते हैं. विद द डर्मोस्कोपी हम देखते हैं कि मेलाज्मा कैसा है, सुपरफिशियल है या डीप है, सो दैट वी हैव वेरियस साइंस एंड साइंस फॉर मेलाज्मा. तो जितना सुपरफिशियल आपका मेलाज्मा रहता है उतना जल्दी वो ट्रीटेबल होता है, और जितना डीप रहता है उतना वो डिफिकल्ट होता है, राइट? सो विद डर्मोस्कोपी वी सी फॉर मेलाज्मा, देन वी कैन हैव वुडलैम्स एग्जामिनेशन आल्सो फॉर मेलाज्मा, एंड बेसिकली क्लिनिकली भी आप बहुत इजीली डायग्नोस कर सकते हैं कि मेलाज्मा कैसा है. ओके, सो डॉक्टर क्या आप ये कह रहे हैं कि मेलाज्मा हम घर पे भी ट्रीट कर सकते हैं? नो, आप मेलाज्मा घर पे ट्रीट नहीं कर सकते, बिकॉज होम रेमेडीज जो होते हैं जो बहुत से लोग यूज करते हैं, स्पेशली आजकल जो ओवर द काउंटर ड्रग्स मिलते हैं विच पीपल गो शॉप में, पिगमेंटेशन है आप दे दीजिए बोलकर, तो उन सब की वजह से स्किन कभी कभी बहुत ज्यादा सेंसिटिव हो जाती है और वो मेलाज्मा और भी वर्सन हो सकता है. सो आप उसको घर पर ट्रीट नहीं कर सकते, आप एटलीस्ट सनस्क्रीन लगा के उसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं, और आपके कोई डर्मेटोलॉजिस्ट से कंसल्ट करके यू कैन से कि अगर आपको ट्रीटमेंट नहीं भी लेना है तो आप रेगुलरली कौन सा क्रीम लगाना चाहिए नाइट टाइम में, वो आपको आपके डॉक्टर से ही कंसल्ट करके लेना चाहिए. तो जितने भी लोग ये सोच रहे हैं कि घर बैठे बैठे आप मेलाज्मा ट्रीट कर सकते हैं, डॉक्टर ने आप सभी को जवाब दे दिया है कि ये पॉसिबल नहीं है. डॉक्टर, अगला सवाल आपसे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल, एंड अगेन जितने भी लोग हमें देख रहे हैं अभी इस वक्त सभी ये जानना चाहेंगे कि हम अपने आप को कैसे बचा सकते हैं मेलाज्मा होने से. सी नाउ यू नो 80% ऑफ फीमेल्स को कभी ना कभी तो मेलाज्मा होने ही वाला है, तो आप प्रिवेंटिव मेजर्स ले सकते हैं, बट आप ऐसे नहीं बोल सकते हमने सब कुछ किया फिर भी हमको मेलाज्मा क्यों आ गया, राइट? बट बचाने के लिए वन थिंग यू हैव टू डू, अगर आप लाइक इन सनी डेज यू हैव टू यूज लाइक SPF 50 का सनस्क्रीन यू हैव टू यूज. फिजिकल सनस्क्रीन आर बेटर फॉर हाइपर पिगमेंटेड पीपल. वन मोर थिंग, मेलाज्मा जो होता है वो मोस्टली Type 4, Type 5 स्किन में पिगमेंटेशन के चांसेस ज्यादा होते हैं. Like, बहुत फेयर्ड लोगों में आपने देखा होगा कि डॉट डॉट्स आते हैं, है ना, फ्रेकल्स होते हैं, बट दे डोंट गेट लाइक पैचेस. बट पैचेस जो होता है वो हमारी इंडियन स्किन जो Type 3, Type 4, Type 5 में आती है उनमें होता है. तो प्रॉपर सनस्क्रीन, फिजिकल सनस्क्रीन एंड एक नाइट क्रीम, जो आपको अगर कभी भी लगे कि पिगमेंटेशन थोड़ा भी शुरू हो रहा है तो आप इनिशियल बेस पे बेसिक एक नाइट क्रीम होता है जो आप आपके डॉक्टर को पूछ लेंगे कि आपके स्किन के हिसाब से कौन सा है, एंड यू कैन स्टार्ट. लाइक वी ईट 2 meals a day, राइट? तो एटलीस्ट वी हैव टू अप्लाई सनस्क्रीन इन द मॉर्निंग, आफ्टरनून एंड नाइट का एक क्रीम. अ बेसिक रूटीन यू हैव टू फॉलो टू जस्ट प्रिवेंट योर स्किन फ्रॉम हाइपरपिगमेंटेशन. वेल, डॉक्टर हैज ऑलरेडी मेंशन कि हमें हैबिट क्रिएट करना है और ऐसा नहीं टेकन फॉर ग्रांटेड नहीं लेना है इस चीज को. जैसे हम अपने बॉडी को फीड करते हैं चलने के लिए, वैसे ही अपनी स्किन को भी आप फीड करेंगे, सनस्क्रीन फीड करेंगे अब से. मूविंग अहेड डॉक्टर, मेरा अगला सवाल आपसे है, आपने मेंशन किया फ्रेकल्स की बहुत फेयरर स्किन होता है या लाइटर टोन की तरफ थोड़ा सा इंक्लाइंड जो भी स्किन होता है फ्रेकल्स होते हैं. मैं एक लाइव एग्जाम्पल हमारे व्यूअर्स को देना चाहूंगी, मेरे स्किन में फ्रेकल्स है, तो हम कैसे डिफरेंशिएट करेंगे फ्रेकल्स कौन सा है और मेलाज्मा कौन सा है, हाउ कैन वी डिफरेंशिएट? फ्रेकल्स आर वेरी टाइनी टाइनी, यू कैन से लाइक 1 mm into 1 mm, टाइनी टाइनी डॉट डॉट्स होते हैं, स्पेशली ओवर द सन एक्सपोज एरिया, यहाँ पर यहाँ पर. मेलाज्मा आर नेवर टाइनी, दे आर लाइक स्लाइटली बिगर. ओके ओके, और क्या मेलाज्मा स्किन के साथ फ्लैट ऐसी स्टॉक स्किन के साथ मिक्स हो जाता है या कोई बम्स भी रहते हैं मेलाज्मा में? फुल्ली फ्लैटेन, पूरा मैक्यूलर लीजन रहता है, आप उसकी कोई तकलीफ नहीं होती, जस्ट वो विजुअली आपको अच्छा नहीं दिखता, दैट इज वन इश्यू. ओके, वेल हमने आइडेंटिफाई करना सीखा है मेलाज्मा को आज इस लाइव में, और इसी के साथ हम अगले सवाल के और चले जाएंगे. आवर नेक्स्ट क्वेश्चन
for you is, doctor, how do you treat melasma? Kaise treat kar sakte hain melasma? See, melasma, we have to, first of all, we have to see whether it is superficial melasma or deep melasma. Then accordingly, hum log with the help of medicines, then topical agents like creams, sunscreen, along with that, hum kafi procedures bhi karte hain, jaise hum log chemical peeling karte hain for melasma. We also, like with peeling, we do deep peel also for melasma to get it cured. In few cases, for freckles and everything, we go for lasers. But for melasma, I don't prefer that much of laser. Peeling is effective along with medicine. Right. Most important thing is patience. You have to keep patience while treating melasma because it will take a long. Well, talking about patience, doctor, kya melasma baar baar reappear ho sakta hai hamare skin mein once it goes? Does it have any chance of reappearing again? Yeah, you have to maintain your skin. Because it is like with the hormonal fluctuation and everything, it can come back. Because aapki skin ko ek aadat ho jati hai melanogenesis ki. To ek agar melasma aapka cured ho gaya, to iska matlab ye nahi hai ki bas ab sab chhod do. You have to get a cream for daily basis from your doctor, and sunscreen you have to continue for lifelong. Right. That is a must. Also, doctor, हमारे सवालों से अलग हमारे बीच एक viewer है जो आपसे कुछ पूछना चाहते हैं. We have Riya Sathi asking, is melasma a permanent condition or can it be treated effectively? It is not permanent. It is going to be there, but it can be treated very effectively. कि किसी को पता ना चले, and you will be very comfortable with it. It's not like जैसा है वैसा ही रहेगा. Better definitely होता है. वेल सुकून की सांस आप सभी ले सकते हैं क्योंकि हमारे डॉक्टर ने आज कह दिया है कि मलाजमा इज नॉट परमानेंट, इट कैन बी ट्रीटेड. अगर आपको है मलाजमा, देन यू डू नॉट हैव टू वरी, यू जस्ट हैव टू कंसल्ट एन एक्सपर्ट एंड गो अहेड विद द ट्रीटमेंट. मूविंग अहेड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन डॉक्टर फॉर यू इज, देर आर सम मिस इन्फॉर्मेशन अबाउट मलाजमा एंड हाइपर पिगमेंटेशन. वी वुड लाइक यू टू एनलाइटन अस वन बाय वन. Yeah, there are few misconception like कुछ लगा दिया उसकी वजह से मेलास्मा हो गया है. Like few people think also like one of my patient came and like, ma'am शायद मुझे यहाँ पे किसी ने काट लिया है उसकी वजह से मुझे इधर भी काला हो रहा है. Some people use चूना नींबू you know for application कि उससे ठीक हो जाएगा. So it is not like that. You don't have to apply anything from like home remedy. Some people use नीम का रस लगा दूंगी तो यू नो ठीक हो जाएगा. ऐसा right. कुछ नहीं है. एंड आपके अंदर कुछ कमी है या फिर यू नो यू हैव सम डेफिशिएंसी उसकी वजह से आपको मेलास्मा आया है, ऐसा कभी नहीं होता. तो यू डोंट हैव टू बी लाइक वेरी अपसेट अबाउट मेलास्मा. ओके वेल होम रेमेडीज एज इंस्ट्रक्टेड बाय डॉक्टर आई थिंक काम नहीं करता है, उतना इफेक्टिव नहीं होगा या आपको वो रिजल्ट जो आप चाह रहे हैं वो आपको नहीं मिलेगा होम रेमेडी से. सो प्लीज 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 कंसल्ट एन एक्सपर्ट. आवर नेक्स्ट क्वेश्चन फॉर यू डॉक्टर वुड बी, कैन मेलास्मा टर्न इनटू कैंसर? क्या ये पॉसिबल है? नेवर. इट्स नेवर गोइंग टू बी कैंसर. इट इज वन थिंग इज देयर कि फ्यू कैंसर पेशेंट्स जिनको कैंसर के लिए ड्रग्स चलते हैं, फ्यू ड्रग्स कैन लीड टू मेलास्मा. ओके राइट. बिकॉज फ्यू ड्रग्स की कुछ ड्रग्स की वजह से मेलानोजेनेसिस बढ़ जाता है. सो आपको कैंसर मतलब मेलास्मा जैसा पिक्चर दिख सकता है, पिगमेंटेशन माइट स्टार्ट, बट मेलास्मा की वजह से कैंसर आज तक किसी को नहीं हुआ है. तो डोंट वरी. ओके सो वेल कैंसर एंड मेलास्मा दे आर नॉट को रिलेटेड. अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो आप गलत सोच रहे हैं. और इसी के साथ हम अगले सवाल की ओर चले जाएंगे. डॉक्टर आपके लिए हमारा अगला सवाल ये है कि इस मेलास्मा ड्यू टू सम एलर्जी और इन्फेक्शन? मेलास्मा कैन नॉट बी बिकॉज ऑफ सम इन्फेक्शन. एलर्जी की वजह से जो होता है उसको हम लोग जो रहता है बिकॉज ऑफ डाई एलर्जी और समथिंग वी गेट रील्स मेलानोसिस, दैट इज डिफरेंट. Okay, so melasma cannot be because of the infection or allergy. Both. Okay, well, infection or allergy ki wajah se melasma nahi ho sakta hai. This is what we have just been informed by doctor ki koi infection nahi hai, koi allergy nahi hai. Ye, I think aapki body mein inbuilt hota hai, jo kisi na kisi stage mein aapke body mein, aapke skin mein nazar pad sakta hai, ya hormonal disbalance ki wajah se aapke skin mein dikh sakta hai. And now moving on to our next
क्वेश्चन, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है और आई थिंक सभी ये सवाल पूछना चाहेंगे आपसे कि मिलाज्मा हेरिडिटरी है क्या? क्या ये जनरेशन वाइज हमारे स्किन में दिख सकता है? इट इज लाइक 50% देयर चांसेस इफ योर मदर इज हैविंग मेलाज्मा यू माइट गोइंग टू हैव इट. 50% ऑफ द पॉपुलेशन हैव, मतलब 50% लोगों ने बताया है कि उनकी मम्मी को भी है तो उनको होता है. लाइक जेनेटिक इन्वॉल्वमेंट इज सीन इन 50% इन ऑल द स्टडीज. सो इट इज पॉसिबल कि अगर घर पे किसी को है तो आपको आ जाएगा, बट देयर चांसेस आर ओनली 50%, नॉट 100%. Doctor, speaking about hereditary and also we could want to know कि मिलाज्मा contagious है क्या? Hereditary तो हमने जान लिया, पर क्या छूने से भी फैल सकता है? So, ma'am, अगर छूने से फैलता तो अभी तक तो सबको हो जाता. It's right. Not possible. Right. Well, everyone, अगर आप ऐसे सोच रहे हैं कि आज इसके घर पे हम खाने चले गए तो हमें भी हो गया या सीने छू लिया तो ऐसे हो गया, तो ये पॉसिबल नहीं है. It's not contagious. Moving ahead to the next question, we have Suhana Thakur asking us, is using the over-the-counter product, is it safe? No, it is not safe because over-the-counter products mein hydroquinone hota hai. And if you are using hydroquinone continuously, to wo melasma se bhi dark blackish color pigmentation kar dega pure chehre pe. So, hydroquinone is a drug which can be used for a treatment but proper amount and proper time ke liye. So never use over the counter drugs. Well, as solely prescribed by our doctor, please without any suggestion, without any expertise, do not use such products. Because many patients come to us with, you know, जो भी लोग over the counter drugs use करते होंगे, they all can relate कि अगर आप धूप में जाते हो तो चेहरा पूरा लाल हो जाता है. Then you have a lot of itching over the face, काफी hair growth होने लगती है over the face. Like you have thin hairs all over the face of yours. So these are all the side effects of the drugs which are there in the tube. सभी उसके side effects होते हैं, तो उन drugs को बहुत ही limited and बहुत ही precautions ही use करना पड़ता है. So never, don't use it without any prescription. Okay, so doctor, this is a usual problem जो हम लड़कियाँ अक्सर face करते हैं, क्योंकि मिलाज्मा हमने सुना है और हमने जाना भी है कि maximum लड़कियों को होता है मिलाज्मा. तो अगर लड़कियों की बात कहे, we are very fond of visiting the parlor and salon every time. तो अगर हमारे parlor से suggest किया जा रहा है हमें कि आप हमारे पास आइए, हम cure कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, तो क्या ये possible है doctor? See, I don't know parlor वाले क्या करते हैं because I never went to parlor. But the thing is, कोई भी जो आप peel कराते हैं तो वो proper quantity में, proper amount, proper percentage में होना चाहिए, right? So basically, अगर आप कोई expert से कराएंगे, then it will be better because you don't know कि सामने वाला आपको करके क्या दे रहा है. Right. And we want to get it better, not worse. Exactly. Well, एक silent message था आप सभी के लिए कि अगर आप अपने अगर आप अपने स्किन को हेल्दी रखना चाहते हैं, अपने स्किन को सेफ रखना चाहते हैं, देन प्लीज प्लीज एक्सपर्ट्स का ही सलाह ले और उसके बाद मूव ऑन विद द ट्रीटमेंट. मूविंग अहेड, वी हैव इतिशा कौशिक आस्किंग अस, आर देयर सर्टेन फैक्टर्स दैट इंक्रीज माय रिस्क ऑफ डेवलपिंग मिलाज्मा? ओनली द सनस्क्रीन वी कैन यूज. That is one thing. If you're not using sunscreen, not covering your face while going out, है ना? Because we have very, मतलब हमारे इंडिया में तो काफी sunny days होते हैं, a lot of heat. And also, if you're working at home, you have to apply sunscreen. It's like अगर बाहर light है, रात नहीं है, तो आपको दिन में sunscreen लगाना ही है. Whether it is a sunny day, cloudy day, whatever it is, you have to apply sunscreen. Well, basically, जब तक सन का एक्सपोजर हमारे बॉडी में आ रहा है उतना देर आपको सनस्क्रीन लगाना है. इफ यू वांट टू प्रोटेक्ट योर स्किन, इट एक्ट्स लाइक अ गार्ड टू योर स्किन. यू जस्ट हैव टू प्रोटेक्ट योर स्किन फ्रॉम दैट. डॉक्टर, और एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि हमारा डाइट का कोई रिश्ता है मिलाज्मा के साथ? नो, डाइट इज नॉट कनेक्टेड टू मिलाज्मा. यू कैन ईट व्हाटएवर यू वांट. ओके.
So basically, junk food या unhygienic food कोई रिश्ता कोई relation नहीं है मेलाज्मा के साथ. Junk food का मेलाज्मा से नहीं है, but because of junk food and everything, you might have weight gain, right? Weight gain होने के बाद में hormonal changes होना is but obvious, and weight gain के साथ में acanthosis भी होता है. Many people जिनका weight gain होता है, they can have you know thick skin over the neck area. ब्लैक नेक दिखता है, जो बोलते हैं काला हो गया निकल नहीं रहा है काइंड ऑफ सा. तो थिक स्किन ओवर दिस एरिया एंड थिक स्किन ओवर द फेस आल्सो इट हैपेंस. वी हैव हाइपरपिगमेंटेशन बिकॉज ऑफ ऑल दिस जंक फूड एंड द हैबिट्स. तो वो थोड़ा अवॉइड करना चाहिए, बट नॉट डायरेक्टली इट इज रिलेटेड टू मेलास्मा. वेल व्यूअर्स, एज इन्फॉर्म्ड बाय अ डॉक्टर, डायरेक्टली कोई रिलेशन ना हो सकता है, पर इनडायरेक्ट रिलेशन आपको जरूर मिलेगा. तो अपने डाइट पे जरूर ध्यान दें अगर आप अपने स्किन का ध्यान रखना चाहते हैं. तो वी हैव अजीत सिंह आस्किंग अस आवर नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हिच इज हाउ लॉन्ग डज इट टिपिकली टेक टू सी रिजल्ट्स फ्रॉम मेलाज्मा ट्रीटमेंट. The results can be visible from 1.5 to 2 months, and you have to continue your treatment at least 3 to 4 months to have you know a good visible result. ओके, सो डॉक्टर, मेलाज्मा हमारे फेस के अलावा कोई और जगह में भी अपीयर हो सकता है? एग्जैक्टली, ओवर द हैंड्स आल्सो इट कैन बी देयर, ओवर द फोरआर्म्स में भी हो सकता है, व्हिच इज नॉट एक्स्ट्रा फेशियल मेलाज्मा. ओके ओके, तो अगर हमने फेस के बारे में जाना है, हम हैंड्स के ट्रीटमेंट के लिए या हैंड्स को हम प्रिवेंट करने के लिए क्या कर सकते हैं? प्रिवेंट से सनस्क्रीन करेगा मैम, नथिंग इज गोइंग टू डू. हाथों का इस्तेमाल हमें पूरा दिन करना पड़ता है, पानी लगता है, सनस्क्रीन धुल जा सकता है, तो ऐसे सिचुएशन में हम क्या करें डॉक्टर? मेनी वॉटर रेजिस्टेंट सनस्क्रीन ऑल्सो अवेलेबल हियर, जो स्विमर्स यूज करते हैं, यू नो फिजिकल सनस्क्रीन होते हैं. एंड ऐसा भी नहीं है, आपको सनस्क्रीन भी ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ मॉर्निंग में लगाएंगे, आपको मॉर्निंग में भी लगाना है, आफ्टरनून में भी लगाना है. एंड वन सनस्क्रीन कैन एक्ट फॉर एटलीस्ट 5 to 6 hours, यू कैन से. सो आप मॉर्निंग में एक बार लगाएंगे, आफ्टरनून में एक बार लगाएंगे, एंड दैट विल हेल्प यू. राइट, ओके, विद दैट वी विल मूव ऑन विद द नेक्स्ट क्वेश्चन. राहुल बस्तवर पूछते हैं कि हाउ डू आई चूज द राइट सनस्क्रीन टू प्रोटेक्ट माई स्किन फ्रॉम मेलाज्मा ट्रिगर्स. Yeah, see, if you have a dry skin, right, then you can have a sunscreen with a cream base, okay? And if you have oily skin, you can have a sunscreen with a gel base, so that aapke pores wo close na kare aur aapko acne na aaye. Jahan tak ho sake, aap anti-comedogenic sunscreen use karenge and water-resistant sunscreen, jaise physical sunscreen jo hote hai, that will help you better. Right. Well, doctor... सनस्क्रीन से रिलेटेड अगला सवाल ये है कि अभी के वेदर कंडीशन के हिसाब से, क्योंकि हमारा दुनिया इतना जल्दी इवॉल्व हो रहा है और ग्लोबल वार्मिंग भी इतना ज्यादा बढ़ जा रहा है, सो अभी के वेदर कंडीशन के हिसाब से मिनिमम कितना SPF का सनस्क्रीन हमें यूज करना चाहिए? मिनिमम जो है, अभी जैसे क्लाउडी वेदर है एंड एवरीथिंग, मिनिमम 30 तो होना ही चाहिए. बट इफ यू आर वर्किंग टू मच इन द कंप्यूटर्स एंड एवरीथिंग, देन 50 SPF विद यूवी ब्लू लाइट प्रोटेक्शन विल बी गुड फॉर यू. Well, very well answered by doctor today. कितना SPF हमें यूज करना चाहिए और कैसे कंडीशन में आप काम कर रहे हैं उसके ऊपर भी डिपेंड करता है. मिनिमम 30 has been referred and suggested. आकांक्षा पुरी पूछती है कि कैन मेलाज्मा कम बैक आफ्टर ट्रीटमेंट, हाउ कैन आई प्रिवेंट रीअकरेंस. You have to make a habit that I have told earlier also. Morning में sunscreen, रात का एक night cream जो depigmenting रहेगा, जो आपको प्रॉपरली उतनी एरिया में लगाना है कंटिन्यूसली. डॉक्टर, इसी के साथ हमारा अगला सवाल आपके साथ ये है कि मेलाज्मा क्या हमें अपने जीवन काल में ऐसा समय हम देख सकते हैं कि हमें मेलाज्मा हुआ और वो परमानेंटली चला गया और वो आया ही नहीं कभी, प्रोवाइडेड कि हम अपने स्किन का ख्याल रख रहे हैं, क्या ये हो सकता है? Obviously, it can happen. अगर आपका हेयर प्योर पूरा क्योर हो गया है एंड आप प्रॉपरली प्रिकॉशन ले रहे हैं, तो देयर आर वेरी लेस चांसेस कि वो आएगा. एंड आपको फिर प्रॉपरली उतना बस मेंटेन करना पड़ेगा खुद की स्किन को. और अगर आता भी है तो बहुत ही माइल्ड आएगा, तो आप जितना जल्दी उसको दिखा देंगे उतना जल्दी वो चला भी जाता है. Well,
relief, a big relief for all the viewers that it can be treated, permanent नहीं है. अगर आप सोच रहे हैं कि ये कभी नहीं जाएगा तो आप गलत हैं. आपको बस सही ट्रीटमेंट लेना है और अपने स्किन को प्रोटेक्ट करना है और सेफ और अपने स्किन को क्लीन रखना है. That's it. हमारा अगला सवाल डॉक्टर आपसे ये रहेगा कि मलाजमा से क्या कोई और डिजीज का निर्माण हो सकता है? नो, मेलाज्मा से कोई और डिसीज नहीं होती है, तो यू डोंट हैव टू वरी. मेलाज्मा आपकी बॉडी में कोई अफेक्ट नहीं करता है, राइट? इट्स जस्ट देयर अ पिगमेंटेशन जो आपको अच्छा नहीं दिखता. डॉक्टर, हमारे पास एक और सवाल आया है. सोनिया सिंह पूछ रही है कि आर देयर एनी लाइफस्टाइल चेंजेस और हैबिट्स आई शुड अडॉप्ट टू मैनेज मेलाज्मा? द सेम क्वेश्चन, राइट? ओनली यू हैव टू जस्ट make a routine for your sunscreen, your night cream, right? And in between, avoid slight junk food and everything. That is enough for you. I think hamara agla sawal bhi Gauravi Garg puch rahi hai ki are there any makeup or skincare products that can help conceal or manage melasma? See, conceal to concealer kar hi deta hai. Right. That is not a question. And मेकअप प्रोडक्ट्स जो भी रहते हैं, फ्यू मेकअप प्रोडक्ट्स आल्सो कॉजेस पिगमेंटेशन, सो ऑलवेज यूज अ गुड क्वालिटी मेकअप, राइट? एंड वन मोर थिंग, कभी भी आप मेकअप यूज करेंगे, इफ यू आर हैविंग मेलाज्मा, अप्लाई अ लेयर ऑफ सनस्क्रीन एंड अबाउट दैट यू कैन यूज मेकअप. Yes, this is I think this is very important what we are talking about right now. काफी लोग मेकअप यूज करते हैं तो we don't know when to use the sunscreen, क्योंकि आजकल एक प्रोसेस हम फॉलो करते हैं स्किन के ऊपर, जो हम लेयर कर रहे हैं या मॉइस्चराइजर लगा रहे हैं उसके ऊपर सनस्क्रीन लगा रहे हैं. तो डॉक्टर, क्या आप थोड़ा सा डिटेल में हमें बोल सकते हैं कि किसके बाद हम क्या अप्लाई कर सकते हैं? द फर्स्ट थिंग, आप फेस वॉश आपका नॉर्मली कर लीजिए, उसके बाद में आप मॉइस्चराइजर लगा लीजिए. मॉइस्चराइजर लगाने के विद इन 5 to 10 minutes यू कैन अप्लाई सनस्क्रीन ओवर द फेस, राइट? एंड उसके बाद में आपको जो भी लगाना है, वॉट एवर पाउडर आपको लगाना है, बहुत से लोगों को हैबिट होती है लाइक दे अप्लाई सम पाउडर ओवर द फेस, आप लगा सकते हैं. वॉट एवर यू फील राइट यू कैन अप्लाई. एक कोर रिलेटेड सवाल मैं डॉक्टर आपसे पूछना चाहूंगी कि आजकल मार्केट में बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं, मेकअप प्रोडक्ट्स हैं, जो कह रहे हैं कि हम फाउंडेशन के साथ हम सनस्क्रीन भी ऐड करके दे रहे हैं, तो क्या वो सही होगा यूज करना कि हम सेपरेटली सनस्क्रीन हमें यूज करना चाहिए? नहीं, फाउंडेशन के साथ जो सनस्क्रीन है वो यूज करने की जगह आप वैसे ही जब फिजिकल सनस्क्रीन यूज करेंगे तो दे विल गिव यू सम टिंटेड इफेक्ट, उसे हम टिंटेड सनस्क्रीन बोलते हैं, तो आपको फाउंडेशन लगाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी. राइट, ओके. वेल, हमने जाना कि मेकअप भी अगर हम यूज कर रहे हैं तो सनस्क्रीन लगाना मस्ट है. ऐसा नहीं है कि मेकअप आपका स्किन प्रोटेक्ट करेगा यूवी लाइट से. नो, इट्स नॉट पॉसिबल. आपको सनस्क्रीन ऐड करना ही करना है अपने स्किन केयर रूटीन में. और इसी के साथ वी हैव निशा पटेल आस्किंग अस, डज सन एक्सपोजर वर्सन मेलाज्मा? What precautions should I take to protect my skin? इसके साथ मैं एक और सवाल ऐड करना चाहूंगी डॉक्टर. आजकल हम स्टाइल के वजह से या शायद हमारे आउटफिट के साथ हम कैरी कर रहे हैं, शायद नहीं जा रहा है, हम छाता कैरी करना बंद कर दिए हैं. काफी लोग शायद अपने स्टाइल पोशन के वजह से अम्ब्रेला कैरी नहीं करते हैं. क्या अम्ब्रेला कैरी करना भी जरूरी है? See, अगर आप सनस्क्रीन अच्छे से लगा रहे हैं और स्कार्फ वगैरह बांध रहे हैं तो अम्ब्रेला नहीं रहा तो भी चलेगा. And it is very difficult nowadays then to carry an umbrella. Right. Again, coming back to our question, Nisha Patel's question. Precaution, क्या क्या ले सकते हैं हम अपने स्किन को प्रोटेक्ट करने के लिए? सनस्क्रीन हमने जान लिया है, उसके अलावा हम बाहर जाएंगे तो हम स्कार्फ भी आई थिंक एड कर सकते हैं. या आजकल हैंड कवर करने के लिए ऐसे ग्लव्स भी आते हैं, वो भी हम ऐड कर सकते हैं. हम सनग्लासेस, यूवी प्रोटेक्टेड सनग्लासेस आई थिंक यूज कर सकते हैं अपने आईज को बचाने के लिए. तो ऐसे ही आप एक्सटर्नली आई थिंक आप अपने स्किन को प्रोटेक्ट कर सकते हैं. आई थिंक दैट्स ऑल. We have another question from Akshita Anand. Akshita पूछ रही है कि can hormonal changes like those during pregnancy or due to birth control trigger melasma? Yes, OC pills जो हम लेते हैं, oral contraceptive pills, that can also trigger melasma. As well as minocycline भी कभी कभी जो acne के patients को दिया जाता है, that can also trigger melasma. There are few drugs which can trigger melasma.
So, there might be chance if a few people जिनको मेलास्मा होता है उन लोगों को हम पिल्स लेने के लिए मना करते Right. Well, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात हमने जाना है अभी कि है कुछ कुछ चीजें जो मेलास्मा ट्रिगर कर सकता है और आपको उसका सख्त ध्यान भी रखना चाहिए. मूविंग अहेड डॉक्टर, प्रेगनेंसी का बाद यहाँ पे अक्षिता ने कहा है, अक्षिता ने किया है, तो प्रेगनेंसी के वक्त इफ वी हैव मेलास्मा तो क्या हमारे बच्चों पे भी वो इफेक्ट, देयर इज नथिंग सच? Nothing such. In pregnancy, if you have melasma, you have to start applying sunscreen and a depigmenting agent by your doctor. Nothing much. That's it. Well, these were few questions. I think we have targeted all the areas. हमने जाना कि कैसे हम melasma को पहचान सकते हैं. In fact, कैसे हम उससे deal कर सकते हैं, कैसे हम prevent कर सकते हैं अपने skin को melasma होने से, और अगर हो गया तो उससे हम कैसे छुटकारा पा सकते हैं. These were the things. To our viewers, if we have any question, we are still up for taking more questions. We have doctor here with us who is informing us, who is giving us a fulfilled knowledge of how to identify melasma and how to prevent from having melasma. I think हमने सारे सवाल जितने भी हैं हमने कवर अप कर लिया है, और आई थिंक हमारे ऑडियंस को, हमारे व्यूअर्स को एक बहुत बेहतरीन आइडिया हो गया है कि क्या है मेलास्मा और कैसे हम उससे डील कर सकते हैं. बिफोर वी लीव डॉक्टर, क्या हमारे ऑडियंस के लिए कोई ऐसा मैसेज आप देना चाहेंगे जो अपने घर को लेके जा सकते हैं इस लाइफ को देख के, जो उनके लाइफ को थोड़ा सा बेहतर बना सकता है? ओवर द काउंटर ड्रग्स नहीं यूज करने मेलास्मा के लिए, दैट इज ओनली वन थिंग, बिकॉज आजकल हर कोई कुछ ना कुछ लगा कर आता है. जस्ट बिकॉज कोई दोस्त बोल देता है या कोई पार्लर वाली बोल देती है कि ये लगा लो जल्दी ठीक हो जाओगे, कोई आंटी बाजू वाली बोलती है अरे इसको लगाओ, बिकॉज कोई भी ओवर द काउंटर ड्रग लगाने के बाद 10 दिन आपको बहुत अच्छा फील होता है. यू फील लाइक वाओ इट्स गोइंग, इट्स गॉन, आई एम लुकिंग गुड, बट बाद में वो आपको साइड इफेक्ट जब देते हैं देन इट बिकम मोर वर्स. राइट. वेल, हमने सबसे इम्पोर्टेंट कारण जाना है कि क्यों इतना फ्रीक्वेंटली मेलास्मा हो रहा है. वेल, सबकी बातों पे भरोसा ना करें और अपने स्किन का ख्याल रखें, सनस्क्रीन जरूर जरूर अप्लाई करें. विद दैट वी वुड लाइक टू थैंक आवर डॉक्टर हु हैज जॉइन आवर लाइफ टुडे. थैंक यू सो मच डॉक्टर श्वेतल फॉर योर वैल्यूएबल टाइम. इट हैज बीन वेरी इन्फॉर्मेटिव सेशन फॉर आवर व्यूअर्स. इट इज great, great to hear from you. We look forward for many such sessions for our viewers in coming time. Also, I would like to thank our viewers for their active participation for today's session, and we would love if you stay connected to our beautiful Spotless Skin page. Thank you so much. Have a great day, everyone. Thank you so much.